All right. Assalamualaikum everyone. I'm Asma. I'm program manager at Center for Global Innovators. This is the first week of Startup Summer School, and as you all know, it has given opportunity and it has allowed 500 startups to execute their ideas. We have received many requests to organize a session on emotional intelligence, and for this, I would like to introduce our speaker, Dr. Rizal. She is a consultant, researcher, founder, and CEO of The Feel. It's an organization that provides services on mental health and emotional hygiene. Welcome, Dr. Priya. Assalamualaikum. Thank you very much. I'm very glad to be in the show. And let me first tell you what The Feel is about. Feel is the first company which is the framework for emotions, ethics, empowerment, and life skills. And we provide preventive emotional care. It's a new novel, concept. आप जरूरी नहीं कि आप किसी मेंटल डिसऑर्डर में हो और फिर आप डॉक्टर के पास जाएं. Why not empower yourself beforehand? और आज का सेशन भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि you need to have your emotional intelligence in place before you can reclaim your life. So ready when you are. Absolutely, ma'am. First of all, मैं आपसे first of all ये सवाल पूछना चाहूँगी. The name of your organization is Feel Private Limited, and the E's in the Feel are way more. So, what does it actually indicate? So, the F is the framework. First E is for emotions. The second E is for ethics. The third E is for empowerment, and the L is for life skills. So, it's a framework for emotions, ethics, empowerment, and life skills. So these are the domains that we work on, because we believe that everything that happens to you, the root cause lies in the emotions mismanagement. And then comes the ethical lapses. And due to these ethical lapses, your empowerment issues and the power hungry and, you know, all these things start. And then you need to build certain life skills to have a, you know, very meaningful life. All right, perfect, ma'am. I think you should start with the presentation now. Thank you. Okay, like Asma and Bakhtawar has told that I'm Dr. Faryal Razak. I have the honor to, develop the first emotional intelligence model at Pakistani workplace. And I'm a mindfulness coach. I'm a CEBT certified trainer. Also, I practice social psychology and hypnosis. And I practice EFT as well. So from much ado, I hope you know that we are going through the fourth industrial revolution. So the first industrial revolution came when we had this steam. You know, with the advent of steam, when the steam engine came, that was the first industrial revolution. And then the second industrial revolution was when we had electricity. And then we have factories and all that. And the third industrial revolution was when computing was started. And now when today, when we are talking about artificial intelligence, then this is known as the fourth industrial revolution. So we are witnessing a very disruptive era in the history of humankind, because we were already in the middle of an industrial revolution. Not only that, we also got this COVID, a pandemic. I hear certain noises. I mean, do I need to do something here? Is it for my side? Okay. No, I don't think so. Because I can hear. Okay. The voice is clear. So we were not only going through this transition phase of fourth industrial revolution, but we also had this COVID. So these are very testing times for not only the startup, but everyone that was affected, because technology is taking over. So we have to understand, we have to be cognizant that these things are going to be the new reality. So let me share with you a job report by World Economic Forum, which was established in 2010, and they said that in 2015, that the 10 most required skills would be complex problem solving, coordination with others, people management, critical thinking, negotiation, quality control, service orientation, judgment and decision making, active listening, and creativity. And they
forecasted that by 2020, the most sought out skill in the world will be, and now the complex thinking was at the top, you can see that, and critical thinking, creativity. And now they added another thing, if you see at six, it's emotional intelligence. And then negotiation, service orientation, and coordinating with others. So if you see, the top 10 skills that were required for the workforce are all kind of soft skills. And we're talking about a technological revolution, but the most sought out skills out there are basically human skills. I mean, how amazing is that? So hum yahan par pareshan hote hain ki artificial intelligence aa jayegi, human ko wo kar lenge, magar jo human skills hain, like emotional intelligence and empathy, they cannot do that. Ab 2020 ko humne witness kiya, to ab 2020 ke baad World Economic Forum ne kaha ke by 2020 depression will be one of the leading health challenges. And by 2025, it will be the challenge. But I would say that after COVID, we have the greatest mental challenge because ab WHO ne aur bahut sari organizations hain, unhone ab ye baat kahi hai ki COVID ke baad jo next pandemic aa raha hai, wo mental health issues ka hai. Because we have lost a lot of things. We have lost our, you know, freedom. We have lost our, you know, threat to our health and our loved ones as well. So, हमारे businesses जो हैं वो existential crisis में आ चुके हैं. So, there is a lot at stake right now due to COVID. So, without much ado, let me tell you what emotional intelligence is. बहुत बात सुनते हैं emotional intelligence, but असल में emotional intelligence है क्या? Emotional intelligence as a subject is a very new concept as a subject. In 1990s में पहली बार इसकी researches जो थी वो हुई थी. और ये क्यों इतना एकदम से it spread like a wildfire and become the most sought out discipline in the world was because जब ये studies हुई कि what was success की studies हुई कि what makes a person successful. So and the top most leader and the top performers at the workplace, they found out that jo log jo jinka high IQ tha, they were not the one who were the most successful. The most successful people were those jinke emotional intelligence was better. So unhone phir ye jo studies thi excuse me जो के बेस करती थी ह्यूमन बिहेवियर पर, तो उससे फिर उजागर हुआ कि इमोशनल इंटेलिजेंस इज मच मोर इम्पोर्टेंट देन योर आईक्यू. जनरली सबसे पहले हमें ये, और हमारा अगर होल एजुकेशन सिस्टम भी अगर आप देखें तो इट इज बेस्ड ऑन द प्रिमाइस ऑफ आईक्यू, योर इंटेलिजेंस, जिसको हम मैथमेटिकल इंटेलिजेंस कहते हैं. अब उसके बाद जब ये मल्टीपल इंटेलिजेंस की थ्योरीज आ चुकी थी, तो जो हमारी एक एजुकेशनल सिस्टम है, इट इज जस्ट बेस्ड ऑन दिस मैथमेटिकल इंटेलिजेंस, जिसको हम आईक्यू कहते हैं. सो इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब क्या है कि परसीविंग योर ओन इमोशंस और अपने इमोशंस को परसीव करके अंडरस्टैंड करना, एंड देन मैनेजिंग योर ओन इमोशन, एंड देन यूजिंग इमोशनल नॉलेज टू क्रिएट वैल्यू फॉर यू एंड द पीपल अराउंड यू. सो ये है चार फेसेट्स ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस. सो अगर मैं आप लोगों से पूछूं, क्योंकि अभी हम फेस टू फेस तो नहीं है, आई वुड रियली वांट कि अगर आप लोग अपने वो करेंगे तो एंड आसमा वुड हेल्प मी रीड दोज आउट एक्चुअली बिकॉज आई एम ऑन द स्क्रीन एंड इट वुड बी डिफिकल्ट. कि व्हाट इज योर ग्रेटेस्ट मेंटल ब्लॉक एज अ स्टार्टअप, जब आपने एक फैसला लिया यूथ ने, क्योंकि देर आर नॉट मेनी जॉब्स आउट देयर, एंटरप्रेन्योरशिप इज द वे एक्चुअली. क्योंकि आप देखें कि पाकिस्तान में हर साल 4 मिलियन बच्चा जो है यूनिवर्सिटीज में एडमिशन ले रहा है और पास आउट हो रहा है, एंड क्या 4 मिलियन जॉब्स क्रिएट हो रही हैं उनके लिए? सो ऑफकोर्स देर इज अ वाइड गैप बिटवीन द जॉब मार्केट एंड द जो स्टूडेंट्स निकल रहे हैं. तो इफ आई आस्क यू, एनीबडी वुड लाइक टू, उसको एंड में जाके हम रिकैप करेंगे, आई वॉन्ट यू टू थिंक अबाउट द ग्रेटेस्ट मेंटल ब्लॉक. सो आई विल नॉट रीड द नेम, आई विल जस्ट गो थ्रू द थिंग्स दैट इमर्ज आउट ऑफ इट. सो ग्रेटेस्ट मेंटल ब्लॉक क्या है आपका? आपने कभी इस पर बैठ के सोचा? नहीं सोचा तो ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ दिस प्रेजेंटेशन आप सोच लीजिए.
Before I go any further, let me tell you how your belief system works and why we need to know that. क्योंकि ये जो बिलीफ सिस्टम है इससे आपके बिहेवियर होते हैं. अब ये जो इमोशनल इंटेलिजेंस है, आपका कोई भी काम करना, किसी से भी इंटरेक्ट करना इज बेस्ड ऑन योर बिलीफ सिस्टम. अब देखिए बिलीफ क्या होता है, इट स्टार्ट्स विद अ हायरार्की. सबसे पहले नंबर वन इज बिलीफ. बिलीफ क्या होता है, द थिंग्स दैट यू थिंक दैट आर ट्रू. जैसे बींग मुस्लिम या बींग कोई भी रिलीजन होता है, यू बिलीव इन अ गॉड. आपने कभी देखा नहीं, कुछ भी नहीं किया, बट यू बिलीव. इसको एक और मिसाल ले लेते हैं, आप यू बिलीव योर मदर लव्स यू, चाहे वो आपको जूता उठा के मार भी देती हैं, बट यू बिलीव शी लव्स यू. सो दीज आर योर बिलीफ सिस्टम. अब उसके बाद बिलीफ के बाद हायरार्की में आती हैं वैल्यूज. वैल्यूज क्या हैं कि आप किस चीज को क्या वर्थ और क्या इंपॉर्टेंस देते हैं. जैसे हम सब अपने आप को एक मुसलमान समझते हैं कि हम अल्लाह पे यकीन रखते हैं, मगर ट्रैफिक लाइट में से हम बड़े आराम से अगर कुछ ना हो तो गुजर जाते हैं. इसका मतलब है कि हम वैल्यू नहीं कर रहे, यहाँ पर रूल फॉलो करना मुश्किल है. ऑल्दो वी बिलीव वी आर गुड मुस्लिम्स एंड गुड ह्यूमन बीइंग्स. अब बिलीफ और वैल्यूज से आपकी एटीट्यूड्स निकलते हैं. एटीट्यूड्स क्या है कि वो एक्सप्रेशंस हैं, जिस तरह एक पर्सन अपनी वैल्यूज और बिलीफ को अप्लाई करता है बिहेवियर्स में. सो ये एक बहुत बड़ी साइकोलॉजी की थ्योरी है जिसको हम थ्योरी ऑफ रीजन एक्शन कहते हैं. कि वो कहते हैं कि आपके जितने भी एक्शंस होते हैं, जितने भी आपके बिहेवियर्स होते हैं जो एग्जीक्यूट कर दिए होते हैं, एटीट्यूड्स प्रीसीड्स योर बिहेवियर. तो ये जो एटीट्यूड और बिलीफ का एक साइकिल है, यू नीड टू अंडरस्टैंड, ये आपको आपके स्टार्टअप जर्नी में, आपके प्रोडक्ट डेवलपमेंट में, आपके कस्टमर में से करने में बहुत अंडरस्टैंड करेगा कि आपकी खुद की वैल्यूज, आपके खुद के एटीट्यूड्स और क्या थे जो बिहेवियर में ट्रांसलेट हुए, और कस्टमर्स के बिलीफ, कस्टमर्स की वैल्यूज और कस्टमर्स के एटीट्यूड्स क्या हैं, क्योंकि फिर वो बाइंग बिहेवियर की तरफ आएंगे. So you need to understand this because जो आपके behaviors होते हैं, it's just like an iceberg. वो एक visible manifestation होती है, जरा सी peak नजर आती है, मगर वो जो behaviors के नीचे, जैसे आप buying behavior ही की बात कर लें, बहुत सारी चीजें जो होती हैं, perception, attitudes, values and beliefs जो हैं, वो invisible होते हैं. तो आपको ये बताना जरूरी है. थोड़ी सी खुश बात करेंगे और उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे. यू नीड टू अंडरस्टैंड कि आपका जो ब्रेन है, अगर हम इफ यू कैन सी माई हैंड, ओके आई थिंक आई शुड गो लाइक दैट. अब अगर आप मेरा हैंड देखें और इसको अगर आप एक ब्रेन समझें, तो ये ब्रेन की वो स्टेम है जो कि आप यहाँ पर देखेंगे कि उसकी जो पिंक सी एक नीचे स्टेम आ रही है, ठीक है. अब दिस पार्ट इज द रैशनल ब्रेन, और जो ये आप थंब है इसको आप समझे, ये आपका एमिग्डाला है. अब इसको समझने के लिए कि जो आपका देयर आर थ्री पार्ट्स ऑफ अ ब्रेन, एक को हम न्यू कॉर्टेक्स कहते हैं, जो कि आप समझे ये वाला पार्ट है जो कि ग्रे मैटर कहलाता है. अब ये किस चीज के लिए है, ये आपका थिंकिंग और रैशनल ब्रेन है. यहाँ आपकी थॉट्स, यहाँ आपकी थिंकिंग होती है. और ये जो मैंने आपको कहा कि थंब सा है, अंदर एक छोटी सी अगर आप ऑरेंज सा जो नजर आ रहा है आपको, वो आपका लिम्बिक ब्रेन है. अब यहाँ पर इमोशंस और फीलिंग परसीव की जाती हैं, और ये जो स्टेम है, जो पिंक सी बेस है, ये आपका रेप्टिलियन ब्रेन कहलाता है. ये आपके इंस्टिंक्चुअल जो डायनासोर ब्रेन कहलाता है. ये जो आपके इंस्टिंक्ट होते हैं, जैसे एकदम से कोई चीज आग लगती है, आप एकदम से आपके हाथ आपकी आंख के ऊपर आ जाता है, वो इंस्टिंक्ट है, आपने सोचा नहीं, वो आपका सर्वाइवल ब्रेन है जो आपको सर्वाइव करने के लिए कुछ चीजें हैं जो फीड हुई. अब ये सर्वाइवल ब्रेन जो होता है, एनिमल्स में भी होता है. जैसे आप देखते हैं कि सी टर्टल्स होते हैं, हैच होते साथ ही सी की तरफ चल पड़ते हैं, उन्हें कौन बताता है, ये उनके ब्रेन में एम्बेडेड होता है. सिमिलरली बच्चा जो है, उसको कोई मसला होगा, वो रोना शुरू कर देगा. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि आपके थ्री टाइप्स ऑफ ब्रेन है, जिसमें से एक रैशनल ब्रेन है, एक इमोशनल ब्रेन है, और एक आपका इंस्टिंक्ट ब्रेन है. अब हम आते हैं कि हाउ दिस नॉलेज इज इम्पॉर्टेंट एंड हाउ यू कैन लेवरेज दिस नॉलेज अपने बिजनेस के अंदर. तो जो हमने न्यू कॉर्टेक्स, आपका थिंकिंग ब्रेन था, वो आपका रैशनल थॉट, आपकी लैंग्वेज प्रोसेसिंग, आपकी डिसीजन मेकिंग के लिए काम आता है, ठीक है. फिर आपका जो लिम्बिक ब्रेन है, वो फ्यूलिंग ह्यूमन बिहेवियर और व्हाट डज इट डू, डिसीजन मेकिंग. सो व्हेनेवर यू आर सेलिंग, whatever you are doing, आप you are talking to the
emotional brain of the customer. So this is why emotional intelligence is so important to understand. If you're a startup, if you want to be a successful, businessman. अब आप ये देखिए कि जो effective selling होती है, एक अगर हम अभी golden circle को पढ़ेंगे, तो effective selling जो होती है, वो हमेशा inside out होती है. देखिए एक बड़ी छोटी सी मिसाल मैं आपको देती हूँ. जब एप्पल ने आईपॉड जो थे लॉन्च किए, तो इट वाज अ वेरी रेवोल्यूशनरी थिंग, अ वेरी रेवोल्यूशनरी थिंग आईपॉड जब लॉन्च किए. सिमिलरली डेल ने भी आईपॉड लॉन्च किए थे, डिड यू नो दैट. मगर डेल की भी जो आईपॉड थे, उनकी स्पेक्स जो थी, वो मोर और लेस एप्पल के आईपॉड जैसी थी. मगर जब डेल ने उसकी मार्केटिंग की, तो दे सेड कि इसकी इतनी स्टोरेज है, इसकी इतनी रैम है, इसकी हार्डवेयर ये है, इसका फलाना ये है, इतने सॉन्ग स्टोरेज हो सकते हैं. सो दे फोकस्ड ऑन द व्हाट पार्ट एंड हाउ इट्स गोइंग टू डू. उनकी मार्केटिंग वाज प्लान्ड ऑन टू दैट कि ये प्रोडक्ट जो है इट्स हम पल्ला फॉर द आईपॉड्स. मगर आप देखें कि डेल के आईपॉड तो हमने आज तक कभी सुने ही नहीं. एंड व्हाई एप्पल बिकम अ हिस्ट्री? Apple is the first company that's going to go $1 trillion. Why? Because unki marketing campaign jo thi, it started with the why. Kyun le? Kyun khareede? So this is how you do the effective selling. And agar aap Apple ka logo dekhen, Apple ki catch wo jo dekhen, jo unka catch phrase hota hai, what is that? It's think differently. It's a technology company, but everybody who's thought that I think differently, may different whom could connect to that. So this is how they started. And there is another person that we will talk about in the end. So let's come to them. हमारे पास एक सवाल है आपके लिए. लोग पूछना चाह रहे हैं, हाउ टू ब्रेन जनरेट स्ट्रॉन्ग सिग्नल. व्हाट सिग्नल्स? दिस पार्ट ऑफ ब्रेन जनरेट स्ट्रॉन्ग सिग्नल. स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स? यस. मैं समझ नहीं कि स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स का क्या मतलब है, क्या कहना चाह रहे हैं पूछना. व्हाट डू यू मीन बाय सिग्नल्स? सोचते हैं तो हमारा जो ब्रेन है वो सिग्नल जनरेट करता है, तो विच देखें, सबसे बड़ी बात है कि ब्रेन जो है वो बेचारा खुद से कुछ नहीं करता. ब्रेन का एक फंक्शन है टू मेक यू सेफ. अब ये जो थॉट्स हैं, वेन डेयर कहता था योर थॉट्स आर लिविंग थिंग. अगर आप बुरी बातें सोचना शुरू कर जाएंगे तो आपको बुरी, आप देखेंगे कि अभी मैं आपको बैठे बैठे कहूं कि आप गुस्सा हो जाएं. क्या आप गुस्सा हो सकते हैं अनलेस यू थिंक एंग्री थॉट्स? So, आप अपने ब्रेन को फीड करते हैं, और जो चीज आप अपने ब्रेन को फीड करते हैं वो उस पर काम करना शुरू कर देता है. आपको स्ट्रेस आ गया, आप ये सोचें कि मैंने आज ये असाइनमेंट जमा करानी थी, हाय मैंने नहीं कराई, अभी नहीं हो रहा, फलाना नहीं हो रहा. यू कीप थिंकिंग एंड थिंकिंग एंड थिंकिंग, और क्या होगा, स्ट्रेस माउंट होना शुरू हो जाएगा. ब्रेन जस्ट रिएक्ट्स टू व्हाट यू फीड टू इट. तो ब्रेन का काम चीजें आपकी बॉडी और आपके ब्रेन को और आपके आपको सेफ रखना और अलाइन करना है. ब्रेन का काम खुद से सोचना नहीं है, सोचने आप देते हैं वो, जैसे कि आप उसको जो भी कह लें कि द थॉट्स आर अ लिविंग थिंग. आई मीन व्हेन डेयर सेड दैट योर थॉट्स आर अ लिविंग थिंग, सिमिलरली द वर्ड्स दैट यू स्पीक आर प्रोफाउंड. सो हम इस पर भी आते हैं, एंड आई होप कि आप अंडरस्टैंड करें कि ब्रेन के अंदर थॉट्स का, ख्यालों का आना इज अ मैटर ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड. देयर आर टू लेवल्स ऑफ माइंड्स, एक आपका एनालिटिकल थिंकिंग माइंड है और एक आपका सबकॉन्शियस माइंड है. तो बहुत डीप हो जाएगी डिस्कशन. तो जैसे आप इसको समझें कि आपका मैंने प्राइमल ब्रेन बताया था, कुछ चीजें आपके सबकॉन्शियस माइंड से, आपके हैबिट ब्रेन जिसको हम सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं, उसमें आती हैं और वो सबकॉन्शियसली आपको करती है. लाइक डिप्रेस थॉट, यू हैव प्रोन टू थिंकिंग डिप्रेस थिंग्स बिकॉज यू हैव ट्रेन्ड योर ब्रेन टू थिंक दैट वे. तो उस पर हम बात करते हैं एट द एंड. अगर आप थोड़ा सा साथ चलें तो मे बी यू कैन अंडरस्टैंड इट बेटर.
So let's come to the जी एनी अदर क्वेश्चन जी कंटिन्यू करें आप सुन सकते ओके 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 यस तो अभी हमने व्हाट व्हाई एंड हाउ की बात की थी सो जब आप अपना स्टार्टअप शुरू करेंगे आप इसको गोल्डन सर्कल के हिसाब से अपनी प्रोडक्ट अपना जो सर्विस है उसको सोचें कि व्हाई यू आर डूइंग इट एट द हार्ट ऑफ इट इफ यू नो योर व्हाई अगर आपका मकसद पैसे कमाना है तो ट्रस्ट में आप कभी भी इसमें कामयाब नहीं हो सकेंगे उस लेवल की जो आप सोचते हैं मे बी एक दो गिग्स मिल जाएं एक दो आपकी डील्स हो जाएं किसी एक को बेवकूफ बनाने कस्टमर को बट नॉट फॉर लॉन्ग सो व्हाई डू यू डू व्हाट यू डू व्हाट इज यू नो आपका पैशन क्या था पीछे इसका वो सब कुछ क्या था तो ये पर्पस ड्रिवन जो चीज होती है वो सक्सेसफुल होती है फिर हाउ यू डू दैट आपके थिंग्स दैट मेक यू यू नो स्पेशल टू सेट यू अपार्ट फ्रॉम द कंपटीशन एंड देन व्हाट स्पेसिफिकेशंस पे आ जाती हैं जैसे मैंने आपको कहा था इफेक्टिव सेलिंग इनसाइड आउट होती है यू स्टार्ट विद द व्हाई हाउ यू गोइंग टू डू इट और फिर क्या व्हाट पे होता है यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट सो कमिंग टू द इमोशंस लाचेक भी कहता है कि आपके बेसिक 8 इमोशंस होते हैं जिनको अगर आप मास्टर कर लें वैसे तो देर आपको यू वुड बी सरप्राइज यू नो देर आर 34,000 टाइप्स ऑफ डिफरेंट इमोशंस दैट अ पर्सन कैन फील इन अ लाइफ टाइम एंड वी कैंट इवन नेम दोज आपको मैं कहूँ कि मैक्सिमम इमोशंस के नाम लिखें तो शायद 10-12 के बाद आप नाम भी ना लिख पाए सो दिस इज हाउ लेस वी नो अबाउट इमोशंस एंड आवर सेल्स So you can discuss joy, anticipation, fear, surprise, sadness, trust or anger are the 8 basic emotions. अब कुछ हम रिसर्च पर फैक्ट्स लेते हैं कि स्टार्टअप फेल क्यों होते हैं हाउ मेनी सिग्नल्स आर जनरेटेड वाइल थिंकिंग एंड विच पार्ट ऑफ ब्रेन जनरेट्स स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स बेटा आपके ब्रेन के अंदर तकरीबन 80 मिलियन से 100 मिलियन न्यूरॉन्स होते हैं विच आर वर्किंग ऑल द टाइम सो योर ब्रेन जो है उसकी इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स फ्रॉम दैट न्यूरॉन्स एक्टिविटी को देखें तो इट कैन लाइट अ बल्ब इट इज हाउ स्ट्रॉन्ग दैट द ब्रेन इज वर्किंग चाहे आप सोच रहे हो ना सोच रहे हो द न्यूरॉन्स आर ऑलवेज वर्किंग सो व्हाट्स द की पॉइंट विच कम इमोशनल इंस्टेबिलिटी एंड रीजन ऑफ लो ईक्यू यस बेटा यू हैव नॉट बीन ट्रेन्ड टू थिंक अनलेस यू अंडरस्टैंड योर ओन इमोशनल नॉलेज यू कैन नॉट बिकम इमोशनली इंटेलिजेंट हमारी पहली स्लाइड में था कि इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है टू अंडरस्टैंड योर ओन इमोशन अपने इमोशंस को समझे अभी मैंने आपको कहा देर आर 34,000 टाइप ऑफ इमोशन क्या आपको उस वक्त पता होता है कि आप इस वक्त कौन सा इमोशन फील कर रहे हैं बिकॉज Calling out the emotion, understanding what you are feeling is therapeutic in itself. So, आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए आप क्या फील कर रहे हैं और क्यों फील कर रहे हैं What is the root cause? जैसे अगर हम anger की बात करें तो anger is a secondary emotion. Anger किसी चीज से directly नहीं आता वो किसी disappointment से किसी आपके साथ किसी ज्यादती से या किसी ऐसी वजह से आता है तो अब anger Anger is a secondary emotion. So, आपको अंडरस्टैंड करना सबसे पहले और आपका बचपन से अगर आपने अपने आप को ट्रेन नहीं किया तो यू हैव अ लो इमोशनल सर उसने मुझे फोन किया था बात यह है सर कि आपको मैंने पहले भी बताया था ना हमने जिस तरह वो उनके घर से भी फोन आया तो वो जो थे उधर भी मैंने रिफ्यूज की थी बट अब जब तारिक को आपने किया हमने भेज दी वो ओके एंड देन रिसर्च बेस्ड फैक्ट्स भी आते हैं कि स्टार्टअप फेल क्यों होते हैं सबसे पहले कि क्रिटिकल डिपेंडेंस ऑफ स्टार्टअप फॉर ह्यूमन साइड ऑफ बिजनेस आप किसी रोबोट से तो बिजनेस कर नहीं रहे हैं सो योर बिजनेस इज डिपेंडेंट ऑन ह्यूमंस तो आपको ह्यूमन की साइकी उनकी साइकोलॉजी अपनी साइकोलॉजी जरूर समझनी पड़ेगी पुअर लीडरशिप एंड ईगो एंड देन इनसब्सटेंशियल मार्केट वेरिफिकेशन मोस्ट ऑफ द बिजनेस आप लोगों को लगता है आइडिया ब्रिलियंट है सब कुछ है और आपका काम फोकस अपना प्रोडक्ट या चीज लॉन्च करने पे होता है बजाय कि आप पहले मार्केट वैलिडेशन पे जाएं
बहुत से स्टार्टअप्स के फेल होने की ये वजह है, और लैक ऑफ सॉफ्ट स्किल, कस्टमर सर्विसेज, हाउ यू यू नो कंप्लेंट को या आपके जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको कैसे रिजॉल्व करते हैं सोशल मीडिया पे, सब चीजें, तो ये आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा. और एक ग्लोबल फाइंडिंग्स हैं कि उन्होंने सजेस्ट किया कि एंटरप्रेन्योरशिप्स को समिट में कि क्या करना चाहिए, ऑलवेज बी अवेयर ऑफ द सराउंडिंग इकोसिस्टम. अब देखें जैसे कोविड आ गया तो यू हैव टू पिविट योर आइडिया एज विद द कोविड. अगर आप पिविट नहीं करेंगे, हाउ ब्रिलियंट योर आइडिया इज, आपने बहरहाल मार्केट में लेके जाना है, लोगों की जरूरत को आपने देना है. और एक बात याद रखिएगा, यू डोंट सेल पीपल थिंग्स, पीपल आर नॉट बाइंग थिंग्स विद देयर मनी. ये बात याद रखिएगा, दे आर नॉट बाइंग थिंग्स विद देयर मनी, दे आर बाइंग विद देयर लाइफ. वो मैं क्यों कह रही हूँ, दे आर बाइंग विद द टाइम ऑफ देयर लाइफ, बिकॉज वो पैसे, अगर आज मैं वर्क कर रही हूँ, आज मैं जॉब कर रही हूँ, तो अगर फर्ज करें मैं एक घंटे में 10,000 कमाती हूँ और मैं एक घंटा किसी को दे के 10,000 की चीज खरीदती हूँ, तो मैंने अपनी जिंदगी का एक घंटा आपको दिया है. आई हैव बॉट दैट थिंग फ्रॉम माई टाइम ऑफ लाइफ. तो जब आप ये चीज देखेंगे कि लोग आपसे एक्सपीरियंसेस खरीद रहे हैं अपनी जिंदगी के घंटे आपको दे के इन द फॉर्म ऑफ दैट मनी, आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा लोगों को देखने का. सो बी वेरी एम्पथेटिक, क्योंकि आप सिर्फ लोगों को बेवकूफ बना के पैसे नहीं कमा रहे. दिस इज वेयर यू गो रॉन्ग. एंड देन हैव अ सॉलिड प्रेजेंस एंड डिटर्मिनेशन टू मेक श्योर दैट यू विल सक्सीड. सॉलिड प्रेजेंस का मतलब क्या है, कंसिस्टेंसी. सॉलिड प्रेजेंस के व्हेन, ये नहीं कि एक बार तो फेसबुक पे आप 10-10 पोस्ट पर डे लगा रहे हो और फिर पूरा वीक आपने लगाई नहीं. बी कंसिस्टेंट, क्योंकि अब लोग आपसे कनेक्ट कर रहे हैं. इफ दे सी दैट हाँ ये बंदा स्टेबल है, ये बिजनेस कंसिस्टेंट है, तो दे आर मोर लाइकली टू एंगेज विद यू. एंड हैव इमोशनल रेजिलियंस अगेंस्ट अनफेवरेबल ऑड्स. हम सब ने देखा कोविड में हम सबको कहीं ना कहीं सेटबैक हुए, मेरी सब ट्रेनिंग्स कैंसिल हो गई, बहुत नुकसान हुआ, मुझे भी बहुत ज्यादा नुकसान हुआ. ऑनलाइन ट्रांजिशन में हम सबको बहुत स्ट्रगल करना पड़ी. बट मैंने बैठ के सोचा कि वाई दिस इज द टाइम टू वॉक द टॉक दैट आई डू. तो मैंने अपना हर काम फ्री कर दिया अपनी फेसबुक पेज पे, कि देखिए ये वक्त पैसे कमाने का नहीं था. क्योंकि अगर हम पैसे कमाने की दौड़ पे लग जाते तो हमें वही टेंशन, वही परेशानियां हो जाती हैं कि भी पैसे नहीं आ रहे, मैंने ये भी किया, मैंने वो भी किया, क्योंकि हम ऑलरेडी एक पेंडेमिक से जान रहे थे गुजर रहे हैं. We need to understand this is not a normal situation. हमारी जिंदगी, हमारा सब कुछ at stake है. तो अगर हम इसमें disappointment of not getting business भी डाल दें तो we are definitely going for a recipe for disaster. फिर जो constant pitching and selling your idea, जैसे आप engage करें जब भी Instagram, जितने भी Facebook या जिस Twitter पे हैं, तो जहां पर आप अपने से related कोई चीज देखें तो वहां पे बहुत smartly pitch your idea. सेल करते रहे एवरी टाइम. तो अगर आप अपने प्रोडक्ट पे खुद यकीन नहीं रखते, 100% आपका बेबी है वो, तो व्हाई वुड एनीबॉडी एल्स वुड हैव फेथ इन यू. एंड हैव अ डाइवर्सिटी इन द वर्कफोर्स. डाइवर्सिटी का मतलब क्या है, डिफरेंट एज के लोग, डिफरेंट जेंडर्स के, डिफरेंट एथनिक बैकग्राउंड्स के, मे बी डिफरेंट मजहब के लोग. आप ये डाइवर्सिटी रखें, बिकॉज डाइवर्सिटी की रिसर्च ये कहती है कि दे आर वे मोर प्रॉफिटेबल. इस तरह ग्रुप थिंक हो जाता है. तो अपने अंदर, क्योंकि और एक टॉलरेंस, और मैं तो समझती हूँ आजकल के जमाने में डाइवर्सिटी इसलिए भी जरूरी है कि वी हैव बिकम सच एन इनटॉलरेंट नेशन एज वेल. फिर सेल्फ अवेयर होम. आई कुडंट एम्फसाइज मोर कि सेल्फ अवेयरनेस. एक रिसर्च हुई, उसमें दे आस्क्ड पीपल के हाउ मेनी पीपल थिंक दे वर सेल्फ अवेयर. तो 95% ऑफ द पीपल सेड दैट दे वर सेल्फ अवेयर. और when they took this research और उनको उन्होंने analyze किया, तो how many percentage of people was actually self-aware? It was less than 10-15%. So this is how less we know about ourselves. और ये 10-15% कौन लोग थे? Fortune 500 companies के CEOs, Hollywood के बड़े-बड़े actors, the most you know successful people that we जिनकी हम मिसालें देते हैं.
So they were the people, poets, artists, they were the people who were actually self-aware. To become self-aware, you said that people don't buy commodities, they buy emotions. Yeah, they buy experiences, definitely. This is what I just said. कि आप हमेशा याद रखें कि आप लोगों को सेल नहीं कर रहे, आप लोगों को एक्सपीरियंस सेल कर रहे हैं, और उस एक्सपीरियंस के बदले लोगों ने जो अपनी जिंदगी से, अपनी जिंदगी के आवर्स में से पैसा कमाया होता है, वो आपको वो दे रहे होते हैं. तो वो कहते हैं कि 8 out of 10 स्टार्टअप फेल्स विद इन द 18 months. पहले 1.5 साल के अंदर 80% ऑफ द स्टार्टअप फेल, एंड दिस इज अ वेरी बिग फिगर. वजह क्या है उसकी फेलियर की? लैक ऑफ एम्पैथी विद द कस्टमर. मैं आपको फेसबुक पे, मैं बहुत सारे जगहों में मेंटोरशिप करती हूँ. आई एम अ मेंटोर फॉर NIC, अकाउंटेबिलिटी लैब की मैं बोर्ड मेंबर में से हूँ. खुद ही प्रोजेक्ट के लिए, आपके CGI के लिए बहुत सारे जगह हैं जहाँ पर मैं मेंटोरिंग करती हूँ. एंड ट्रस्ट मी, लोग अपने कस्टमर्स के बारे में इतनी बुरी बातें करते हैं कि उनको तो तमीज़ नहीं है, उनको तो ये नहीं है. जब आप उनके लिए रिस्पेक्ट नहीं रखते और आप उनको कहते हैं कि जी वो हमसे कहते हैं जी डिलीवरी के पैसे हम नहीं देना चाहते, हम तो ये करते, हम तो वो करते हैं. आप एम्पैथी का मतलब क्या है? किसी के शूज में होना. इफ यू वर बाइंग दैट स्टफ, व्हाट वुड यू एक्सपेक्ट? तो ये जो लैक ऑफ एम्पैथी है, आप किसी ऐसे बंदे को कैसे सर्व कर सकते हैं जिसकी ना आप इज्जत करते हैं, ना जिसकी आप बात समझते हैं? उसकी नीड्स क्या थी? वही अगेन मैंने आपको कहा कि वो आपको अपनी जिंदगी का हिस्सा दे रहे हैं. दे आर बाइंग फ्रॉम देयर लाइफ, नॉट द मनी. बिकॉज उस मनी को करने के लिए उन्होंने अपनी जिंदगी का हिस्सा स्पेंड किया है. तो आप एम्पैथेटिक हो. व्हाई वुड एनीबॉडी वुड गिव यू देयर मनी, देयर लाइफ दे स्पेंड ऑन अर्निंग दैट मनी? सो फेलियर टू रिकॉग्नाइज अपॉर्चुनिटीज. बहुत सारे लोग जो हैं वो अपॉर्चुनिटीज को नहीं अंडरस्टैंड करते. एंड इट्स अ स्किल टू अंडरस्टैंड व्हाट्स गोइंग ऑन. पिविट करना. पिविट करने का मतलब क्या होता है? अपने आप को फॉरन डायरेक्शन, यू टर्न कह दें जिसको आप बड़े अच्छे से समझते हैं, कि अपने आप को फॉरन चेंज करें डायरेक्शन. अनेबल टू कन्वे वैल्यू प्रोपोजिशन टू द कस्टमर. आपका प्रोडक्ट भी अच्छा होगा, आपका वो भी, मगर आप कस्टमर को ये नहीं बता चल गया व्हाट्स द वैल्यू इन इट, उसको खरीद के उसको क्या फायदा होगा. तो जहां पर आप अपनी मायोपिक थिंकिंग के साथ जाएंगे, व्हेन यू आर फोकस्ड ऑन योरसेल्फ, मुझे पैसे चाहिए, मेरा प्रोडक्ट, मैं नो, it's not going to strike the chord. Jaise maine aapko kaha, golden circle, you sell inside out. You start with the why, start with your story. Why are you doing that? Why your product is better than the other? You have to believe that. Aur agar aap passion ke saath nahi aayenge, to ye kahan se mumkin hoga? And then lack of leadership skill. Aur leadership ki jo theories hain, sir yahan par baithe hain, वो जानते हैं कि सब चीजें अब कहां पर ऑथेंटिक लीडरशिप की तरफ आ गई हैं. नाउ द लेटेस्ट लीडरशिप मॉडल इज ऑथेंटिक लीडरशिप. ये फ्लावरी वर्ड्स, ये कैरिज्मा और ये सब चीजें, ये चीजें अब मैटर नहीं करती. पीपल लुक आउट फॉर द ऑथेंटिक एंड एथिकल लीडरशिप नाउ. सो हमारी ये कैंपेन भी थी कि सपोर्ट एथिकल बिजनेस ओनली. एंड दिस इज वट यू डू. आपके ख्याल में ये लोग CSR पे इतना पैसा क्यों खर्चते हैं? बिकॉज जो कंपनीज बहुत ज्यादा स्पेंड करती हैं सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी पे, वो उतनी ही प्रॉफिटेबल होती हैं, क्योंकि लोगों की नजर में उनकी क्रेडिबिलिटी बन जाती है. देर इज एनी स्पेसिफिक और बेटर मेथड टू अंडरस्टैंड वन्स इमोशनल आइडेंटिटी एंड हाउ टू बी श्योर अबाउट इट? देखें, इमोशंस आर मेंटल स्टेट्स. आप एक मिनट के अंदर, आप एक डे के अंदर, यू गो अराउंड 400 इमोशनल एपिसोड्स अ डे. तो बात यह है, जैसे आप हमेशा सूफियाना कलाम में सुनते हैं कि क्या आपने अपने आप को कभी खुद समझा है? दुनिया को तो आप मास्टर करने के लिए निकल पड़े, हर बंदे के लिए आप, यू आर द बेस्ट जज फॉर एनीबॉडी, बट व्हाट अबाउट यू योरसेल्फ? हैव यू टेकन दिस इंटरनल जर्नी? और आपने कभी सोचा है कि आप कब क्या फील कर रहे हैं? आपको पता ही नहीं कि आप क्या फील कर रहे हैं, किस बात पे आपको गुस्सा आता है. व्हाट मेक्स यू सैड, व्हाट मेक्स यू एंग्री, व्हाट मेक्स यू एंग्शियस? डू यू नो द रूट कॉज ऑफ योर इमोशंस एट दैट टाइम? आप एकदम से बैठे हैं और सुबह उठे हैं और बेवजह आपको सब पे गुस्सा आ रहा है. डू यू अंडरस्टैंड व्हाई इट इज हैपनिंग? बिकॉज आपने कभी ये इंटरनल डायलॉग या ये इमोशनल नॉलेज तो सोचा ही नहीं है. वी वर नेवर ट्रेन्ड.
दैट इज व्हाई आई एम एन एवेंजेलिस्ट फॉर इमोशनल एजुकेशन, कि हमें बचपन से सिखाए इमोशन शुड बी द कोर कोर्स. अब ये जो अनेबल टू सस्टेन प्रूवन बिजनेस मॉडल इज द अदर रीजन फॉर द फेलियर. अब ये जो पाकिस्तान में इमोशनल इंटेलिजेंस का एक स्टार्टअप कल्चर है, इमोशनल इंटेलिजेंस का, इट इज व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट, बिकॉज इट्स एन इम्पोर्टेंट फैक्टर इन डिटरमिनिंग द एंटरप्रेन्योर्स सक्सेस इन अ बिजनेस एज वेल एज सोशल एनवायरनमेंट. फिर इट ऑल्सो हेल्प्स इन रिकग्नाइजिंग एंड एम्पथाइजिंग विद द कस्टमर. अब ये हो चुका है क्वेश्चन, ठीक है. And conflict resolution is also much healthier and fruitful in the long run. अब आप ये देखें, conflict within the teams. बहुत सारे startup इसलिए fail कर जाते हैं कि वो आपस में, जो startups हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ, जो आपकी team होती है उसके conflict भर जाते हैं. कस्टमर्स के साथ जो होते हैं, अपने सप्लायर्स के साथ या अपने जो आपके सप्लाई चेन में लोग होते हैं उनके साथ कॉन्फ्लिक्ट होते हैं एंड यू आर नॉट एमिकेबली, क्योंकि आप इतने इमोशनल डिसीजन कर देते हैं और इतने बैड डिसीजन कर जाते हैं कि इफेक्टिवली वो आपके बिजनेस को डिस्ट्रॉय कर देते हैं. फिर जो इमोशनल इंटेलिजेंस है, इट लीड्स टू इफेक्टिव लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन स्किल्स विद डिफरेंट लेवल ऑफ स्टेक होल्डर. इमोशनल नॉलेज इतना मुश्किल क्यों है मैं आपको बता दूं, बिकॉज कम्युनिकेशन इज डिफिकल्ट. Communication is so difficult. Connecting to your loved ones at an emotional level is so difficult. We would rather be busy than spending time and energies on it. So most of the time, hum avoid karte hain connecting at an emotional level. Ye jo communication hai, it's a real art. It's a real art. Isse aapne agar courses karne hain, to courses kar daalein. क्योंकि जो वर्ड्स है ना, दे कैन मेक एंड ब्रेक यू. जैसे मैंने आपको कहा कि वर्ड्स ऑल्सो हैव अ लाइफ ऑफ देयर ओन. वंस यू स्पीक दोज वर्ड्स, आपको उस पर कोई अख्तियार नहीं होता. फिर वो किसी की जिंदगी में जाके क्या है वो क्रिएट करेंगे, वो आपके रिलेशनशिप को कैसे बर्बाद करेंगे, अब इट इज बियॉन्ड योर कंट्रोल. तो अल्लाह पाक ने भी कहा है कि अगर आप किसी बंदे के साथ कोई ज्यादती करेंगे, अनलेस कि वो बंदा आपको माफ करे और आप उस ज्यादती का अजाला करें, तो आपके लिए भी उसका क्या कहते हैं, कोई मदावा आपका उसके अलावा नहीं है. कि ना सिर्फ ये कि टू बी सॉरी फॉर व्हाट यू सेड, बट टू कॉम्पनसेट इट एज वेल. सो इज देयर अ यूनिफाइड मेजर ऑफ ऑल दीज आईक्यूज? देखें, आज तक तो इतना कुछ हो चुका, इमोशनल इंटेलिजेंस एक्चुअली है क्या उस पर भी कंसेंसस नहीं है. अभी उसमें डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट हैं, कोई इसको ट्रेट कहता है, कोई इसको एबिलिटी कहता है, यूनिफाइड मेजर कुछ नहीं है. बट देयर आर अ लॉट ऑफ टेस्ट दैट कैन प्रिसाइसली मेजर योर आईक्यू. आई डू हैव माय ओन कॉपीराइट स्केल व्हिच कैन मेजर योर आईक्यू, जो कि मैं, अगर आप चाहेंगे तो आई कैन शेयर विद यू. एंड उसमें यह है कि मेरा स्किल जो है, इट्स इमोशनल इंटेलिजेंस एट वर्क प्लेस पर बात करता है. देन आ जाता है लीडरशिप इन स्टार्टअप. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों? क्योंकि जो एंटरप्रेन्योर की क्रिएटिव और जो है एंड रिकग्नाइज अपॉर्चुनिटी करना जो है, ये एक बहुत इमोशनली इंटेलिजेंट लीडर का काम है. कि आपने क्रिएटिव रहना है. अब जो पॉजिटिव इमोशंस ऑफ एन एंटरप्रेन्योर होते हैं, इट अलाउज देम टू टर्न पास्ट एक्सपीरियंसेस इनटू प्रेजेंट सॉल्यूशंस. जो चीजें, अब देखें कहाँ से सोल्यूशन लेकर आते हैं आप, कहाँ से आपको आइडियाज आते हैं. द थिंग्स आपको लगा कि ये चीजें ठीक नहीं थी, आपके हक में बेहतर नहीं थी, आपने उन चीजों को एक सोल्यूशन उसका दे दिया. सो ये जो नेगेटिव और पॉजिटिव इमोशंस एक स्टार्टअप के सीईओ के, एंटरप्रेन्योर के, लीडर के होते हैं, वो ट्रांसेंड करते हैं पूरी टीम पर. तो आपका जो इमोशनल स्टेट है वो प्रोजेक्ट करेगी पूरी टीम पे, आपके एंटरप्रेन्योर जर्नी पे. लिंक्डइन का एक सर्वे था और उसमें उन्होंने कहा कि 57% ऑफ द एम्प्लॉयज जो थे, उन्होंने कहा कि द सॉफ्ट स्किल्स आर द फर्स्ट थिंग दैट दे लुक अप. और उन सॉफ्ट स्किल्स में क्या था? लीडरशिप, कम्युनिकेशन, कोलैबोरेशन एंड टाइम मैनेजमेंट. अब ये जो लीडरशिप, कम्युनिकेशन एंड कोलैबोरेशन है, दीज आर ऑल पार्ट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस. You can't be a good communicator unless you're emotionally intelligent. So, lastly, let me talk about empathy. Why I am stressing about empathy again and again
because as a startup leader, as a startup CEO, as a startup founder, agar aap empathetically nahi chalenge, you're bound for failure. Excuse me. Empathy hota kya hai? Empathy is the experience of understanding another person's condition from their perspective. You place yourself in their shoes and feel what they're feeling. Kehne ki baat nahi hai ki, oh, I feel you. Matlab, aap unki pain ko samjhein at an emotional level. Empathy is known to increase pro-social behaviors. Ab research has uncovered the existence of mirror neurons. Maine aapko bataya ki 80 billion se 100 billion neurons hote hain aapke. Usmein kuch neurons hote hain jo mirror neurons hote hain, which react to emotion expressed by others and then reproduce them. Emotions are contagious. Agar aap dekhen ki aap sab bahut khush hain aur ek banda aake aapko rone dhone wali bahut depressing story suna de, to aapka mood sabka ekdam se baith jayega. Similarly, आपके ख्याल में फेलियर क्या होता है? एक सक्सेसफुल इंसान में और एक फेलियर में क्या फर्क होता है? सक्सेसफुल पर्सन इज द पर्सन हु ट्राइड वन मोर टाइम before he becomes successful. So successful person apne un sare failures ke baad dobara try karke he tried one last time until he becomes successful. So failure to beta is the journey, success is the destination. To hame bahut galat bataya gaya hai throughout about the success is overrated, the experience is failures. So failure to journey hai. अगर आप फेलियर से घबराएंगे और आप कहेंगे कि मैं फेलियर इज नॉट एन ऑप्शन, ये हॉलीवुड की मूवी नहीं है बेटा, जहां पर हीरो निकालता है और कहता है नो फेलियर इज नॉट एन ऑप्शन फॉर मी, दिस इज नॉट अ हॉलीवुड मूवी. सो फेलियर इज ऑलवेज एन ऑप्शन. इफ यू डोंट मेक फेलियर एन ऑप्शन, सक्सेस इज नेवर एन ऑप्शन फॉर यू, बिकॉज इस माइंड सेट के साथ आप कभी सक्सेसफुल हो ही नहीं सकते. तो यू हैव टू टेक फेलियर, रीथिंक फेलियर as a journey, as a milestone to success. Because every failure is bad. Failure is only bad if you don't learn from it. If you learn your mistakes and rectify, then only then failure is actually the stepping stone towards your success. Ji, another question. Thank you so much, Dr. Priyal. बहुत अच्छा लगा आपको सुनके और बहुत अच्छा session रहा. बहुत इंफॉर्मेटिव सेशन रहा, जो स्टार्टअप हमेशा ये सुनना चाह रहे थे इन चीज़ों के बारे में जिनके बारे में आपने बात की, और फेलियर के बारे में आपने जो बात की इस ओवरकम करने के लिए इस जर्नी के बारे में. थैंक यू सो मच. और अब मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँ साहब से कि वो अगर कंक्लूडिंग रिमार्क्स देना चाहें. डॉक्टर फ्रियाल का हमेशा से ही मैं मुदा रहा हूँ. आई लिसन टू हर इन द ब्रिटिश काउंसिल थिंग एंड देन वी हैड टॉक्ड अबाउट इट. अनफॉर्चुनेटली उनकी मैं ईमेल का जवाब नहीं दे सका, इसके लिए मैं फिर माफ़ करता हूँ. तो टोटली अंडरस्टैंड. लेकिन मैं थोड़ा सा वो कहते हैं ना मेल शोविनिज्म की बात करूँगा. मेल शोविनिज्म में ये होता है कि हम कहते हैं कि इमोशंस का आपने ब्रेन के साथ कनेक्शन कर दिया, जबकि हम इमोशंस को दिल के साथ लगाते हैं और वो पोएट्री में होता है जिसके साथ इमोशंस और जेंडर के साथ भी इमोशंस हम जेंडर के साथ भी स्पेसिफिक कर देते हैं तो मुझे ये बताइए ये चीज तो नहीं है कि औरतों ने ऐसे ही अपने आप को इम्पोर्टेंट बनाने के लिए इसको अच्छे भले आईक्यू को इमोशनल इंटेलिजेंस में चेंज कर दिया ताकि वो और ऊपर से दिमाग के साथ लगा दिया ताकि टोटल कंफ्यूज हो जाए सब. बिल्कुल ऐसा नहीं है सर, बिकॉज जो रिसर्च ऑन इमोशंस कहती है वो ये कहती है कि मेन आर मोर इमोशनली अनस्टेबल. उसकी वजह ये है कि वो शोविनिज्म की जैसे आपने बात की, उनको बताया जाता है कि देखिए इमोशंस क्या है, बायोकेमिकल रिएक्शन है. आप चाहे उनको माने या ना माने, डिनाई करें, इमोशंस तो जनरेट हो रहे हैं. अब क्या होता है कि जब आप उसको अपने सिस्टम से पास थ्रू नहीं करने देंगे, उनको एक्नॉलेज नहीं करेंगे, तो वो इमोशंस कहीं ना कहीं जाके, क्योंकि इमोशंस के साथ सर्टेन हार्मोन्स और सर्टेन केमिकल रिएक्शंस आपकी बॉडी में जनरेट होते हैं.
इफ यू डोंट एक्नोलेज दैट, तो वो एक नेचुरल प्रोसेस के थ्रू आपकी बॉडी में से प्रोसेस नहीं होंगे. अब बंदों के साथ क्या होता है, आप देखेंगे व्हाई मेन आर सपोज टू बी वॉयलेंट, बिकॉज उन्हें बचपन से बताया जाता है कि बंदे रोते नहीं है एंड ऑल दैट, सो दे सप्रेस दीज इमोशंस. सो जब वो सप्रेस करते हैं तो कहीं ना कहीं वो इमोशंस जो है सप्रेस्ड इमोशन कहीं एग्रेशन में या किसी और तरीके से मिसोजिनिस्टिक की तरह या और तरीके से मैनिफेस्ट होते हैं. तो इमोशंस तो अब एक बहुत बड़ी साइंस है, माइंड साइंसेज इज अ वेरी बिग फील्ड, तो इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो अनसाइंटिफिक हो. न्यूरो साइंस इज सच अ बिग फील्ड कि आपके इमोशंस को आप अब इस सदी में भी रह के अगर हम इमोशंस को अब डिनाई करेंगे तो हम बहुत सदियां पीछे चले जाएंगे. Right. Nee, well, that was only on the lighter side. I understand that EQ is one of those parameters jisme even entrepreneur forums jo hain, even world forum jo hai, wo sab emphasize kar rahe hain is cheez ko. There's no doubt about that. Sirf mera ye tha ki ye, this is one aspect jo ke acquire ki bhi kiya ja sakta hai, train bhi kiya ja sakta hai apne aap ko. IQ is generally understood to be a constant factor. It is my birth, whatever you can call it. So, वो basically आपकी मिट्टी है और उसमें जो पौधा लगाना है वो फिर आपकी emotional चीज बन जाती है. This is how I see it from the time. और बहुत आपने अच्छे तरीके से. I'm really thankful कि आपने बात point की. Emotional intelligence is a skill. Anybody can become emotionally intelligent. You just have to work on it. Thank you so much for pointing it. Thank you so much. Thank you for your for the time and thank you everyone. See you in the next session. Allah Hafiz. Thank you very much. Allah Hafiz. Okay. Thank you so much. It was my pleasure. Thank you.